नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम आपको हो रही है या फिर नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है। जब आपको कोई मैसेज भेजता है तो मैसेज में जो रिंगटोन लगी होती है वो रिंगटोन नहीं बजती है, तो आप उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगा कि मैसेज रिंगटोन या नोटिफिकेशन जो साउंड होती है उसको आपको उसकी प्रॉब्लम आ रही है तो आप वो कैसे ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आपको देखो क्या करना होगा। आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, इस तरीके से आपको मिलेगा, इसी पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको देखना है नीचे की तरफ चल के, यहाँ साउंड जो नोटिफिकेशन साउंड है यहाँ पे आपका ये नॉन तो नहीं है। ठीक है, यहाँ पे आपका नॉन होगा तो इस तरीके से आप कर लीजिए। ठीक है, जैसे मैंने कर लिया, उसके बाद आप बैक आएंगे, आपका नोटिफिकेशन बजना चालू हो जाएगा। जिस भी आपका नोटिफिकेशन आएगा साउंड आएगा वो बजना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक चीज़ और चेक करनी है, यहाँ पे आपको डालना है सेटिंग के सर्च बार में डू नॉट डिस्टर्ब। कभी कभी क्या होता है डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पे ऑन हो जाता है, तब भी आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये ऑप्शन अगर आपका पहले से ऑन है इस तरीके से, तो इस ऑप्शन को आपको यहाँ से ऑफ़ कर देना है, बंद कर देना है। बस आपको इतना करना है। अब आपकी नोटिफिकेशन साउंड यानी कि नोटिफिकेशन आएगी वो एकदम से आपको पता चल जाएगी। तो चलिए यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे मैं दूसरे फ़ोन से भेजता हूँ और आपको पता चल जाए नोटिफिकेशन साउंड आ रही है कि नहीं आ रही है। जैसे कि आप अभी देख सकते हैं यहाँ पे मैं नोटिफिकेशन साउंड आपको दिखाऊँगा। ठीक है, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। मैं अभी भेजता हूँ दूसरे फ़ोन से मैसेज, तो आप अभी देखेंगे मैसेज की नोटिफिकेशन है, ये अभी चेकिंग फॉर न्यू मैसेज आ रहा है, ये देख सकते हैं आ चुका है। यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ गई होगी। तो फ़िलहाल इस वीडियो में लेता हूँ विदा।